Hi guys, today we're going to have a chat with Abhishek Saraf. He secured rank 8 in UPSC Civil Services 2019. But I've been chatting with him for the last couple of days and more, and I almost know everything about his life. What's uniquely interesting is that he plays with a straight bat. He's been a through and through achiever. He's achieved almost everything that he set out to be, yet the process of UPSC and the preparation has humbled him so much ki, he's today going to have a very informal chat with us. We're going to chat right from the beginning of, what were the childhood things that shaped up his personality? What did he do at IIT? And he was a through and through engineer. Okay? He was one of those hardcore engineers ki engineers are the best and, screw the rest mentality. And then suddenly, very organically and very sincerely, he figured a shift from engineering to bureaucracy or engineering to administration. And he's worked with the best of the minds with respect to, the civil engineering caliber. So it will be interesting to see ki how has he grown brick by brick, cemented his understanding, and today come up to this level where, he's spent time with UPSC for about, 3-4 years now? Over 4 years now. And improved rank within. And you'll see that how he candidly, he'll tell ki what are my strengths and what are the weaknesses and what I still need to build upon. So anyone who's watching this video from the comfort of their homes, and I hope you all are safe and sound, will see a very honest and very transparent retelling of what someone's life has been. So thanks, Abhishek. Although apan ye conversation bahut kar chuke hain, but and so there is no script over here, so we'll keep it free flowing. Sure. Okay. So the quick highlights of your life has been that you've cracked IIT in the first attempt. You entered civil engineering IIT Kanpur. उसके बाद तू नहीं लिए आई टी कानपुर का. यू वॉन्टेड टू गो इन टू रिसर्च टू बिगिन विद एंड देन यू फिगर डेट गवर्नमेंट इज द बेस्ट वे. देन यू क्रैक्ड इंजीनियरिंग सर्विसेज. यू वेंट इन टू रेलवेज बट यू क्विट रेलवेज इन 15 डेज और सो. एंड उससे पहले यू हैड क्विट द ओरिजिनल रिसर्च एस्पेक्ट ऑफ सिविल इंजीनियरिंग बेस्ड ऑन योर इंटर्नशिप. सो टेक सम टाइम एंड टेल मी लिटिल बिट अबाउट योर चाइल्डहुड. टेल मी अबाउट वॉट हैज सीमेंटेड योर थॉट प्रोसेस. यू नो वट काइंड ऑफ फैमिली यू ग्रू अप विद. What have been those early impressions? What made the guy who cracked JEE? And then while we were in IIT Kanpur, kya kya scene rahe the? Just give me a very brief. So first of all, hello everyone. Thank you, Rohit sir, for inviting me and giving me a chance to share my experiences. I must be completely honest here that my experiences are rather limited. I don't have a very vivid personality. I've not explored a lot. And somehow my upbringing, the opportunities that I got, they obviously shaped my experiences. And because I come from a lower middle class, वहाँ पे you don't get as many opportunities, as many interactions, as many chances, or as many you are not in a social circle जहाँ बहुत लोगों से मिलते हैं. तो वट एवर एक्सपीरियंस यू हैव शेप्स योर लाइफ. सो यू मैंशन अबाउट माई चाइल्डहुड एंड आई हैव मैंशनड इट एट एल्सवेयर एज वेल कि जब मैं 10 महीने का था तो माई फादर पास अवे एंड माई मदर वॉज अ होम मेकर. शी इज अ होम मेकर. सो द एंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ रेजिंग मी एंड माई एल्डर ब्रदर दैट फेल ऑन हर. And you can imagine, I don't have to elaborate, ki for a lady who is not having a job, raising two children, one 10 months old, another 3 years old, how challenging can it be? Correct, yeah. Hai ki nahi? So you don't do it yourself. Aap khud to aap kar hi nahi payenge financially, socially, jo bhi hai. To mere maternal side ka bahut zyada usme support raha. Ab dekhiye, when you come from such a weak background, society does not treat you very kindly. It is a fact of Indian society. However bad, but fact ये कि society does not treat you very kindly, you get neglected. And then you develop a zeal कि दिखाना है कुछ करके. You see how society has been treating your parents, rather your mother. तो आपको लगता है कि यार कुछ तो करना है, कुछ तो दिखाना है. And then फिर it got gelled with my natural inclinations कि मुझे पढ़ना बहुत अच्छा लगता था. स्कूल में भी पढ़ता था, naturally पढ़ता था. I was never a very agile sports person. ज़्यादातर टाइम में किताबों के साथ ही निकाल देता था. बट पढ़ना अच्छा लगता था. स्कूल टॉपर बने. बायोलॉजी में इंटरेस्ट नहीं था. लॉजिकल कंक्लूजन क्या बोला टीचर्स ने, बेटा IIT चले जाओ. मैथ्स ले लिया, कर ली तैयारी, निकल गए. तो वैसा था. मतलब वन थिंग लेड टू अदर. रादर देन मी डिसाइडिंग टू गो टू IIT, इट वॉज अ लॉजिकल फ्लो ऑफ द सोसाइटी कि ठीक है, ऐसा होता है कि जो स्कूल टॉपर होता है, जिसको मैथ्स में इंटरेस्ट है, वो IIT चला जाता है. एंड इस टाइम पे कोई पीयर्स या एडवाइजर्स फ्रॉम द मेटरनल फैमिली टाइप ऐसा कुछ सीन नहीं था? मतलब दे वर नो ओवर हु यू वर लुकिंग अप टू कि ओ आई वांट टू बी लाइक हिम और
Were there people who you were looking up? Yes, mere mama ji hai is from state service. Achha. He is promoted to IPS now. He has been promoted to IPS. Achha. So I was not trying to emulate him. Yeah. But bachpan se unka aisa sunne mein aata tha ki ye bahut padhaku the. Achha. Aur main bhi waise padhaku tha. Achha. So they were so some they parallels. Were, they were parallels, but I was not emulating him. Wo to mere se bolte the ki tum state service mein mat jana, jo tumhara caliber bahut acha hai, tum taiyari karna UPSC civil service ki. Achha. But mera jab tak man nahi kara tab tak maine start nahi kari. Wo mere se bolte the bahut. And there were parallels between me and him. Yeah. In sincerity, yeah. In academic orientation, yeah. But I did not emulate him through and through. So 12th tak, you were good with studies, hmm. And you approached it logically. Your teacher said, boss, you need to clear, give a shot at JEE. You cleared it. You went to IIT Kanpur, and you were telling me you picked up a senior, and he said Delhi, Bombay, Kanpur, mein se kuch bhi ek le lo. And then you said civil engineering is let's that's a better option. So all decisions are like practical abhi tak. You enter IIT Kanpur, and how did the love for civil engineering grow? See, it was not something that I was inherently a part of me. Right. Aisa kuch nahi tha. You said that the practical option was either aerospace, chemical or civil. I got a 1768 rank in IIT JEE 2009. Kisi ne bola mereko Delhi, Bombay, Kanpur chale jao. Usme ye tino hi mil rahe the. Thoda sa tino ka jo brochure aata hai na usme likha hota hai ki one paragraph is written what that engineering is about. IIT se brochure aata hai. Selection ke baad. एक पैराग्राफ पढ़ के लगा कि केमिकल सिविल केमिकल और एरोस्पेस में तो मजा नहीं आएगा. अच्छा. तो दैट इज व्हाट लेड मी टू सिविल इंजीनियरिंग. बट एरोस्पेस को अपील नहीं करी. एरोस्पेस नथिंग, नो रैंडम नासा ड्रीम्स और नेवर. बचपन में पायलट बनने का सपना था, बट दैट वाज वेरी फार फेच्ड. अच्छा. एंड दैट वाज नॉट लॉजिकल एट ऑल. प्लेन देख के अच्छा लगता था इसीलिए, बाकी उसमें कुछ सच नहीं था. तो ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग में भी आई वेंट विद रिजेंटमेंट एक्चुअली, क्योंकि आई वाज एक्सपेक्टिंग अ रैंक विद इन 1000. आई गॉट अ रैंक 1768. अच्छा. तो मेरा ये था कि ब्रांच चेंज करना है. फर्स्ट ईयर में आई कुड नॉट बी लेस मोटिवेटेड फॉर सिविल इंजीनियरिंग. बाय द वे, इसका रिजेंटमेंट इसलिए था क्योंकि द लीडिंग हाइपोथेसिस बैक देन वाज कि बंसल में जो तुम्हारी रैंक आ रही है उसकी 4x या 5x तुम्हारी जेईई में 8 आना चाहिए. वो मैथमेटिकल लॉजिक वो बंसल का वो हाइपोथेसिस उड़ा अगर जेईई ऑल इंडिया रैंकिंग में, तो यू गॉट सिविल इंजीनियरिंग. आई गॉट सिविल इंजीनियरिंग. नाउ यू सेड दैट यू मेंशन दैट सम प्रोफेसर्स वर की in shaping your thought to civil engineering, right? So they did not do it consciously. Okay. But it happened. Dekhi, first year mein I could not resent civil engineering more. So branch change karna tha. But first semester mein 8.4 aa gaye. Right. That dream evaporated. Kyunki 9:30 ke upar branch change nahi hota. Kanpur mein absolute fund hai kya ye? It is not written. You are eligible. Kitne log branch change karte hain wahan pe? Aur hamare time mein bahut kam hota tha, 4-5 hi hoti thi. Ab hoti hai bahut logon ki. Acha. To ऐसा तो एज फार एज आई कैन रिकॉल उसमें ये है कि यू हैव टू हैव अ सीपीए अबव 8, बट एक्चुअली 9:30 के ऊपर होता है. 9:30 के नीचे सोचो भी मत. तो वो क्रैश हो गया. तो पहले सेमेस्टर में दैट ड्रीम एवेपोरेटेड. तो सेकंड में लगा कि देखो यार, रहना तो सिविल में ही है. और सेकंड सेम में एक होता है इंट्रोडक्टरी कोर्स, जीरो क्रेडिट कोर्स. इंट्रोडक्टरी कोर्स होता है, यू डोंट हैव टू गिव एनी एग्जाम, यू जस्ट हैव टू सिट एंड लिसन. प्रोफेसर्स कम फ्रॉम वेरियस डिपार्टमेंट्स ऑफ सिविल इंजीनियरिंग एंड दे टॉक एंड यू जस्ट हैव टू लिसन. वो सुन लेता था बैठे बैठे. So that did not motivate me for civil engineering, but that was a compulsory course. That is a zero credit course. Yeah. You have to do it. Yeah. You have to have the attendance. That's it. Yeah. Sun liya. Third semester came. Then there was Professor Sudhir Mishra. Okay. He himself was an IITian first. So IITians ko IITians appeal karte hain. Pehli baat to. ठीक है. है ना? ये भी हमारी तरफ का. And he was from IIT Kanpur actually. So he was a direct senior. Then he went on to University of Tokyo and did his masters and PhD there. University of Tokyo is a highly reputed institute globally. So he was no lightweight. He had a reputation to back him up. Then unke bare mein aisa chalta tha college mein ki ye to chalti firti kitab hai. And unka lecture hota tha na, that was actually a lecture that was supposed to be how it was in college. Varna professors aate the, they wrote on board, they brought their notes. So that felt like school. But jab Sudhir Mishra sir aate the, kuch nahi, board ko rough work ki tarah use karte the. He just came and talk. Seedha seedha, and that was actually how a lecture, you imagine a lecture in college being. Yeah. And then the way he explained things, matlab concrete ki baat kar rahe hain aur kitchen ka example de rahe hain, jaise sabzi banti hai, aise type baatein kar rahe hain. That was very organic, to bahut maza aata tha unka lecture sunke. And that is what motivated me for civil engineering. Mujhe cheeze padhna seekhna acha lag raha hai. Now there is someone who is teaching me very organically and I'm enjoying his lessons. Yeah. So third semester ke just baad I joined a research project with him. Acha. वहाँ से मज़ा आना शुरू हुआ एंड वहाँ से माय पैशन फॉर सिविल इंजीनियरिंग ग्रू. इट वाज नथिंग पैशनेट बिफोर दैट. या इट वाज ओनली अ लॉजिकल डिसीजन कि जो बेटर ऑप्शन है, मतलब जो ऑप्शन है उसमें जो अच्छा लग रहा है वो ले लो. ओके ओके. एरोस्पेस केमिकल अच्छे नहीं लगे तो सिविल ले ली, क्योंकि उस रैंक पे वही मिलना था. एंड इन दिस टाइम डिड यू स्पीक मच विद हिम, मतलब और यू वर जस्ट, सो द सेंस आई गेट इज यू मोस्टली ऑब्जर्व थिंग्स एंड यू इन्फर्ड ऑन योर ओन. ठीक है. एग्जैक्टली. नॉट मच ऑफ अ पीयर ग्रुप एज वेल. Not much of a peer group. I was mostly a loner in school.
Yeah. And see, मेरे ख्याल से loneliness and alone are two different things. Yeah, yeah. I never felt the need for people. That is why I was alone. But I was never lonely. Now you're in the service where you will need to have a cohesion among yeah. people, right? Yeah. That okay. is a part of my personality that I need to develop, honestly. Correct. Correct. College, school में थे, school topper है, पूरे time पढ़ता रहता था. College में था, you are either in classes, I never missed classes, by the way. Mm-hmm. I was not that typical IIT की class नहीं जा रहे. तो quintessential IIT तो नहीं था कि bunk मार रहे हैं, DC से उठा के movies पेल रहे हैं और या, you know, वो कुछ नहीं मेरी प्रॉपर थर्ड सेमेस्टर में पांच में से चार सब्जेक्ट में 100% अटेंडेंस थी एंड वन सब्जेक्ट इसमें नहीं थी वो केमिस्ट्री था हमारे हमारे टाइम पे लोग घिसू कहते थे हमारे मगू कहते थे मेरा नाम मगू था तेरा मगू था मगू नाम था मेरा कॉलेज में ऑन अ लाइटर नोट दिस इज व्हाट हैपेंस इफ यू अटेंड ऑल द क्लासेस इन आईआईटी मच टू द डिसमे ऑफ योर बैचमेट्स जो कि मार्च बंक प्लान कर रहे हैं बट एक बंदा जा रहा है वहां पे मगू या घिसू का नाम नहीं तो फिर एंड में जब असाइनमेंट्स करने होते तो वो मेरा ही रूम होता था ऐसे ही होता था ऐसे तो बात ही थे बता दे भाई कर लिया क्वेश्चन बता दे तो सिविल में एंड अब प्योर फुल थ्रॉटल से सिविल था राइट थर्ड सेमेस्टर के एंड से राइट एंड देन बट देयर वर पीपल इन योर बैच हु आर प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज गौरव अग्रवाल इज अ गाय आई थिंक ही वाज योर सीनियर गौरव अग्रवाल इज मच सीनियर टू मी मच सीनियर टू यू मैं Y9 हूं एंड आई थिंक ही इज Y1 और Y0 फॉर द दोज हु आर नॉट अवेयर Y9 का मतलब यू क्रैक JEE 2009 एंड यू एंटर्ड आईआईटी कानपुर इन 2009 Y0 Y1 2001 ही इज मच सीनियर टू मी And Gaurav Agarwal was one of those guys. His website is famous with Superman Returns. Crazy Photon is his handle. It was his handle. But he was one of those guys जिसने online learning का पहले थोड़ा बहुत ना influence काफी बड़ा था उसका. So after him came all those videos and came all those new websites and this idea that you can actually do self study on your own. Self study you do on your own. But the idea that you know you can now prepare on your own. So you had two batchmates who were preparing for civil services yeah. right from the college. But you were gung ho towards civil engineering. Yeah. And then how did you end up writing the engineering services exam and not taking up any private job? Matlab, see, okay, logical decision. That was a logical translation of my interest in civil engineering. Hua ye ki dekhiye, I wanted to diversify my learning in civil engineering. So courses to har koi karta hai. Matlab, first year mein zero courses, ek bas compulsory course tha zero credit ka. Second year mein teen courses. Fifth, third year aata usme 15 courses ho jate hain ekdam se do semester mila ke. तो मुझे था कि यार देखो अगर मैं सिविल इंजीनियरिंग कर रहा हूँ तो आई वॉन्ट टू डू इट इन स्टाइल आई वॉन्ट टू डू इट प्रॉपरली तो कोर्सेज करें प्रोजेक्ट्स करें नेशनल लेवल अर्थक्वेक रेजिस्टेंट डिजाइन चैलेंज ऑर्गेनाइज कराया फिर इंटर्नशिप भी करी इवन माय हॉबी वाज वाचिंग डॉक्यूमेंट्रीज अबाउट स्ट्रक्चर्स व्हाई बिकॉज आई वॉन्ट टू लर्न हाउ थिंग्स आर हैपनिंग ऑन द फील्ड कटिंग एज में क्या चल रहा है कॉलेज में रहकर इससे ज्यादा क्या फील्ड के बारे में देख सकते हैं ठीक है तो आई डाइवर्सिफाइड माय लर्निंग एंड आई मेंशन दैट प्रोजेक्ट्स कर रहा हूँ उसमें क्या होता है रिसर्च सो यू लर्न थिंग्स दैट आर नॉट टॉट इन द क्लास यू लर्न न्यू थिंग्स You Google things, you read research papers. So that diversified my learning. Third year ke baad I went to University of British Columbia for an internship. Wahan bhi project karai. Uska positive outcome nikla. And that project was directly related with the field. Matlab it was the seismic vulnerability assessment of bridges in British Columbia. Matlab actually you are consulting the utilities. The professor the mere, he got a $200,000 contract, something like that. For consulting the utilities. उसके बाद देखिए मुझे लगा कि देखो रिसर्च कर रहे हैं ठीक है ऑल इन गुड सीखने को चीज़ें मिल रही हैं बट रिसर्च का होता यह है सिविल इंजीनियरिंग में कि 9 out of 10 पेपर्स जस्ट गैदर डस्ट ऑन द शेल्फ सिविल इंजीनियरिंग में चीज़ों को टू ट्रांसलेट फ्रॉम रिसर्च पेपर टू फील्ड बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि प्रोजेक्ट्स की लाइफ होती है 30 साल 40 साल 50 साल इफ समवन इज गोइंग टू इन्वेस्ट सो मच मनी दे नीड टू बी डैम श्योर दैट टेक्नोलॉजी विल पैन आउट एंड जब इतना लंबा प्रोजेक्ट होता है तो इन लैब एक दो साल का एक्सपेरिमेंट करके यू कैन नॉट रियली प्रेडिक्ट थिंग्स गॉट इट सो टू ट्रांसलेट फ्रॉम पेपर टू लैब टू फील्ड बहुत ज़्यादा टाइम लगता है दैट वाज वन ऑफ द डीमोटिवेशन फॉर मी कि नहीं यार मुझे जो आज काम करना है उसका रिजल्ट मुझे आज देखना है तूने बोला था कि माई मोटो ऑफ लाइफ हैज बीन कि यू वॉन्ट टू लर्न एंड देन यू वॉन्ट टू अप्लाई And then you take feedbacks and then this recursive loop keeps going on. And that has to be at the largest possible scale. And so I remember you mentioned that I didn't go for L&T or any of the private sectors because the budgets allocated to you as an engineer is still low with respect to what Government of India provides when you go to railways, right? And that's a very unique perspective. Not many of the guys would know this, but if someone is thinking logically and thinking of this scale mentality, इट्स काइंड ऑफ काउंटर इंट्यूटिव कि तुम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ इतने गंग हो जाओगे एंड यू वोंट गो एंड एक्सप्लोर यू नो दी प्राइवेट अपॉर्चुनिटी सो देन व्हाट हैपेंड सो यू क्रैक्ड यू रोट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम एंड यू क्रैक्ड रैंक 6
नहीं, उसके बीच में ये हुआ कि देखिए अब रिसर्च पे मोटिवेशन था वो थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे कम हो रहा था. दूसरा उसका रीज़न ये था कि इफ़ यू वॉन्ट टू डू रिसर्च इन इंडिया IITs और IISc उसके नीचे तो इट इज़ नॉट, इट डज नॉट प्रोवाइड यू एज गुड अपॉर्चुनिटीज़. अब IIT में अगर रिसर्चर बनना है तो देर आर नो पोजिशन ऑफ एडजंक्ट रिसर्च फैकल्टी हु डोंट टीच एंड टीचिंग इज जस्ट नॉट माई फोर्टे. आई डिड नॉट वॉन्ट टू डू दैट फॉर इवन वन आवर अ डे. फैकल्टी मेंबर्स का कई का ऐसा होता है कि एक एक घंटे का एक लेक्चर लेते हैं बाकी पूरा टाइम देर इन लैब, मुझे वो एक घंटे का लेक्चर भी नहीं जमा. तो रिसर्च वॉज आउट, प्राइवेट सेक्टर वॉज इन और गवर्नमेंट सेक्टर वॉज इन. अब यू मैंशन अबाउट द स्केल राइट. अब मेरे को कॉर्पोरेट में तो जाना नहीं था तो मैं प्लेसमेंट में बैठा नहीं, इंजीनियरिंग सर्विस की तैयारी करने का डिसीजन मैंने करा. कैसे? यू मैंशन अबाउट द स्केल. अब प्राइवेट में जाओगे 2-3 करोड़ का प्रोजेक्ट होगा, 4-5 लोग आपके नीचे होंगे इन द बिगनिंग पोजिशन, 35-40K सैलरी. गवर्नमेंट में जाओगे यू बिकम एन असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, असिस्टेंट डिविजनल इंजीनियर इन इंडियन रेलवेज. 800 का आपके पास स्टाफ होगा, 600 से 800 के बीच में. यू हैव द लेबर फोर्स ऑफ 600-800 पीपल अंडर यू एंड देन 200 किलोमीटर का ट्रैक होता है ऑन एन एवरेज. दैट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, यू हैव टू मेंटेन दैट ट्रैक. एनीथिंग, एनी एक्सीडेंट, एनीथिंग रॉन्ग दैट गोज इन दैट ट्रैक इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी. कॉस्ट ऑफ अ ट्रैक इज 8 करोड़ पर किलोमीटर कंस्ट्रक्शन. 1600 करोड़ का प्रोजेक्ट आपके पास है. यू कैन इमेजिन यू आर कमांडिंग अ वर्कफोर्स ऑफ 600-800. राइट. हाउ कैन यू इवन कंपेयर द स्केल विद द प्राइवेट सेक्टर? नो, एब्सोल्युटली यू कांट. If you give this an answer, there is no other. If you present a thought like this, then yeah, that's a logical conclusion. And so then you sat for the exam, you cleared it. Yeah. You got rank 6. And then you mentioned that you had a lean period between joining the services and, you know, competing. And you went for another internship. Yeah. And that's when you observed a subtle change in your mindset, right? So just telling you, these are very brick by brick changes which Abhishek observed and he acted upon that. Okay. कोई भी ऐसी विजडम नहीं है कि यू ज्वाइन सर्विसेज और तुम्हारा ब्यूरोक्रेसी की तरफ प्यार बढ़ता है क्योंकि पावर है, प्रेस्टीज एंड ऑल दैट. दीज आर आंसर्स विच आर प्रीटी मच यूनिक एंड पीपल हु लिव देयर लाइफ लाइक दिस विल बी एबल टू अप्रिशिएट हिम द मोस्ट. तो फिर क्या हुआ, यू वेंट टू US, यू वेंट टू वर्जिनिया टेक एंड यू वर्क अंडर अ प्रोफेसर हु यू सॉ शिफ्टिंग मोर टुवर्ड्स ब्यूरोक्रेसी. अब क्या था, व्हाट वाज द थिंग दैट यू सॉ? सी, यू मेंशन अबाउट द लीन पीरियड राइट. तो आई विल मेंशन दैट 28, 29, 30 जून 2013 इंजीनियरिंग सर्विस का पहला फेज था, 3 दिन का एग्जाम. 5 जुलाई को मेरा कॉन्वोकेशन था. मेरे माइंड में ये था, द थिंग दैट एट द बैक ऑफ माई माइंड वॉज, अगर फर्स्ट अटेम्प्ट इंजीनियरिंग सर्विस नहीं निकला तो आई डिच दिस, आई गो फॉर रिसर्च अब्रॉड. अच्छा. एंड देन मे बी आई सेटल अब्रॉड टू डू अ मास्टर्स एंड अ PhD एंड सेटल अब्रॉड. क्योंकि इन दोज कंट्रीज इवन PhDs जॉइन द फील्ड और यू कैन बिकम अ रिसर्च फैकल्टी इन अ कॉलेज विदाउट टीचिंग. तो उस टाइम पे ये था कि अगर पहले अटेम्प्ट में नहीं हो तो आई डिच इंजीनियरिंग सर्विस, छोड़ दूंगा. बट आई वाज प्रीटी श्योर हो जाएगा क्योंकि 50% स्कोर होते थे, पेपर देखे थे, प्रीवियस क्वेश्चंस, ऐसा लगता था सीरियसली दिस इज व्हाट दे वांट टू आस्क मी. मतलब इट साउंड्स क्वाइट एरोगेंट बट दैट इज हाउ व्हेन आई सॉ द पेपर्स द फर्स्ट टाइम सही में इतनी आसान चीज है. तो दैट इज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आई न्यू कि देखो 50 के अंदर तो रैंक आ जाएगी, रेलवेज तो मिल जाएगा. अब रैंक 1 आएगी, रैंक 6 आएगी या 50 आएगी वो देखा जाएगा. मतलब जोन विल डिपेंड, रेलवेज इज श्योर. That is why I had this confidence कि इंजीनियरिंग सर्विस का पहला फेज लिखा. I joined my college back as a research associate. क्यों? अगर नहीं होता इंजीनियरिंग सर्विस में for by some miracle, तो I have to have a profile in research to justify my application for masters कि मैं constantly research में interested रहूँ. Never thought of a backup कि coaching जाके कर लेता हूँ, पहली बार तो दे दिया, coaching कर लेता हूँ इंजीनियरिंग सर्विस के अगले अटेम्प्ट के लिए. कुछ नहीं होगा, छोड़ दूंगा, निकल दूंगा. And I had a standing offer from University of British Columbia. So I could have joined there, but if you want to go to Georgia Tech or Berkeley, Stanford, so you need better profiles. 9 point CPA tha, wo theek hai, but uske baad I needed a constant research profile. Uske baad result aaya engineering service ka 2014 mein, 27 February 2014 ko, 27 February 2014. उसके बाद आई हैड द टाइम टिल डिसंबर. जनरली ऐसा होता था कि 1.5 साल लग जाता था. लेट्स स्किप टू द टाइम व्हेन यू आर इन यूएस. हां हां, वन ऑफ द थिंग दैट अभिषेक इज सो गंगबुलिश अबाउट इज डेट्स एंड फैक्ट्स एंड इफ यू टॉक टू हिम द डिग्रेशन वुड बेसिकली बीन कवरिंग ऑलमोस्ट ऑल द ट्रैक्स दैट ही इज गॉन थ्रू. ठीक है, तो आई विल जस्ट टेक दिस टाइम की बीच बीच में कीप कटिंग हिम व्हेन आई नो कि ये एक आम आदमी के थोड़ा हेवी हो जाएगा. नहीं, तो यू कैन, वी कैन स्किप टू वर्जिनिया टेक. हुआ क्या वहां पे? स्किप टू दैट प्लेस जब व्हेन यू ऑब्जर्व दैट अ रिसर्चर इज spending more time in administrative duties versus right. So I remember that you told me that tune hierarchy, you figured there is an hierarchy to things, right? What was that hierarchy? It happened both in India and US. Like the professor that got me motivated, Dr. Sudhir Mishra. I told you that he had a very strong profile in engineering. Yeah. Intense knowledge in his field, in his specialty, durability of concrete structures. Yeah. But still, I could see that he was more interested in administration and management. He was the head of the Institute Works Department. He was the head of the Alumni Association.
Okay. And he was also vying for the position of Dean of Student Affairs. Okay. So you are involving in so many administrative roles despite having a PhD. Hmm. And you don't even have a PhD student, and that is not by coincidence, that is by choice, because you don't want to spend time in that. Correct. Yeah. ठीक है. Yeah. So if people who did such good in engineering are gravitating towards management and administration, eventually when I was interacting with people on the field, I figured out that there is a hierarchy. सबसे नीचे होता है technician who does things but does not have the theoretical knowledge that much. तो उसके ऊपर होता है engineer who does not do that much things with their hand but they have the theoretical knowledge. Yeah. उसके ऊपर होता है manager. Yeah. Who makes people do things? Yeah. कि इंजीनियर तुम ये डिज़ाइन करो, उससे बोलो कि वहाँ जाके वो बनाए. उसके ऊपर था एडमिनिस्ट्रेटर who decides कि कहाँ क्या बनना है. तो यू जस्ट वॉन्टेड टू ब्रेक द चेन एंड जस्ट हैव अ शॉर्टर टॉक. तो द लॉजिकल कंक्लूजन, और फिर ये इंडिया में भी देखा मैंने प्रोफेसर सुधीर मिश्रा में, वर्जीनिया टेक में द प्रोफेसर दैट आई वॉज वर्किंग विद, ही वॉज वर्किंग ऑन द एसेट मैनेजमेंट ऑफ पाइप्स. तो बेसिकली वाटर पाइपलाइंस, वेन वुड बी द बेस्ट टाइम टू इंटरवीन सो दैट देयर कॉस्ट of maintenance and the overall life cycle cost would be the least. Then he was constantly in coordination with utilities, जैसे हमें सैम्पल दे दीजिए, हमें फील्ड पर जाकर टेस्ट करने दीजिए, हमें डेटा दे दीजिए. एंड आई वॉज लाइक, इफ वन गाय इज गिविंग द सोल्यूशन टू द अदर गाय, वाई इज द गाय हु इज गिविंग द सोल्यूशन फॉलोइंग द अदर पीपल? देन समथिंग एल्स इज एवर्स इन द वर्ल्ड दैट आई डिड नॉट नो अबाउट. इफ आई एम गिविंग योर सोल्यूशन, यू शुड बी रनिंग आफ्टर मी. अभिषेक सोचता था कि दुनिया में इंजीनियर हो तो तुम नंबर वन हो, एंड द होल वर्ल्ड शुड चेज यू बिकॉज बहुत सोल्यूशन तो तुम दे रहे हो. बट ही जस्ट सडनली रियलाइज दैट वो सोल्यूशन जहाँ से पैसे आ रहे हैं, बजटिंग एंड ऑल दोस काइंड ऑफ अदर अपेरेंटली एंसिलरी एक्टिविटीज आर काइंड ऑफ डोमिनेटिंग, यू नो, डोमिनेटिंग यू. सो इसने कहा देयर इज नो पॉइंट देन मी वेस्टिंग यू, देन नो पॉइंट मी एंजॉयिंग दिस जर्नी, नो पॉइंट मी वेस्टिंग टाइम हियर इफ अल्टीमेटली अगर वही करना है. देखिए, एंड दिस इज वेन you had no inkling of going into you civil services before. This is how my mindset started changing. This is your when then the first shift happened. Fourth year. After one year. उससे पहले तक कोई current affairs से कुछ वाकिफ नहीं रखा है. कोई मतलब नहीं. Social studies he used to get numbers in school only because it's scoring, but he purged it out of his head. And you had two batchmates of yours who earned services and they cleared in 15 and 16. But not much of, मतलब इतनी कोई peer learning kind of उन्हें फंडा नहीं किया था. They were good friends. But I did not talk to them about civil service or engineering service. You were a pure play engineer back then. Okay, so here's the thing that we've observed while in our time of building Civils Daily, we've realized that, you know, peer learning is one of the crucial things. Ki, which you didn't do, but in the hindsight you tell me you should have done that. Yeah. होता क्या है कि so lot of stuff you learn in the classroom, and then there are lot of these outside the classroom stuff. IIT के बंदे UPSC के लिए prepare करें, and the things they read and the links they share and all that thing, which right now you kind of see people share easily on WhatsApp and Telegram and whatnot, right? So we figured that if all of that happens under one hood, if most of your outside the classroom activity happens under one hood, and for that we build something called as Habitat, then a mentor can be a part of that group and he can know ki tum kar kya rahe ho, and he can probably guide you better. So Abhishek learned everything through brute hard work and, you know, brute just getting through everything. Something which you say that could have been short-circuited agar... That is why it took me 29 years. You could have entered the services at 24 or something. Otherwise, jaise I'll give you the names. Raju Mishra hai karke ek batchmate mera, and he cleared the exam in 2014. Right from the first day in college. Achha. He was bulleted ki mujhe to IAS banne. And he became IAS in 2014 exam. Was he a topper at civil engineering? Ya no, he was from chemical engineering. Achha, he was from chemical. But he was in a different hostel as well, but I knew about him. Okay. Then there is Abhinav Goyal. He is from civil engineering. Okay. He started preparing after second year in college. Okay. Second year ke baad, I was doing research projects in college. He went to Delhi, studied public administration. Okay. Became an IAS in 2015 exam. Okay. Then there is Rajesh Shah, again civil engineer. Okay. He started at about the same time as Abhinav Goyal. Usko ek saal extra lag gaya, but then he is also IAS with the same optional. Okay. So these people were studying together and I knew about them, but I could not care less kyunki mujhe to engineering mein tha. Got it. Acha, so now when you started tilting towards civil services, so you realize that the complex world of civil services preparation is current affairs, which is like a very big part. And you were the guy who never touched the newspaper much, right? How did you not much at all right? So ab kya changed then? How did you come to love it so passionately, like staying in touch with news? So share that incident we are telling about ki, how as a common people we don't understand how these news are impacting our lives, and neither are we able to derive any subtle messaging from theirs, right? So you're telling me something about IR and other stuff. Tell that aspect. Dekhi, jab maine taiyari shuru kari thi, to the thing at the back of my mind was that maybe engineers are not the best thing in the world. Hai na, maine dekha tha ki that professor in US
He was running after NSF, he was running after utilities, despite he was providing the solution, despite the fact that he was giving the solution, still he has to go to NSF to get funding in US. Still he has to work with the utilities and the, he used to talk like that, if I do not give my details right to the point, I'll lose their attention and they'll just cut the call or they'll not respond to me the next time. So he was quite afraid of them actually. Okay. So then I thought, no, look, there's something else in the world besides engineers. Now look, my background was that I hated social studies like you mentioned. एंड फिर जब मैंने तैयारी शुरू की तो आई वॉज सो इग्नोरेंट दैट आई वंस आस्क्ड सुप्रीम कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लेना देना भाई सो इग्नोरेंट एंड आई हैव मेंशन्ड दिस इन अदर प्लेटफॉर्म्स एज वेल तो ठीक है पर फिर लगा कि नहीं यार देखो कुछ तो है दूसरी चीज़ें भी सीखना है तो जैसे तैसे रिलक्टेंटली अखबार उठाया या फिर थोड़ा दूसरों से बात करना शुरू करा इन रेलवेज कि यार तुम कैसे पढ़ रहे हो अच्छा क्या मुझे तैयारी करना भी चाहिए मैं कर भी पाऊंगा ये सब डर थे But then, देखिए, like you mentioned about things in current affairs being applicable to your life that you don't even realize. अब National Food Security Act आया था 2013 में nobody in our circle would care about it. ठीक है आ गया किसी ने Prime Minister ने कोई scheme launch कर दी. But फिर if you associate with the content, you realize that there are things to learn from anyone and everyone. People can be teachers. So the news that is happening in the newspaper can also be a sort of a teacher. When you read these things for some time, you realize that कुछ subtle चीज़ें हैं जो पीछे चलती रहती हैं that can impact you. Like I mentioned about international relations. अब देखिए IR में there's a famous line that there's no permanent friend, no permanent enemy. जब 1971 में बांग्लादेश का इंडिपेंडेंस हो रहा था इंडिया एंड US were at loggerheads. US sent a USS Enterprise in Bay of Bengal. But India had planned so quickly that even before that enterprise could make an impact, इंडिपेंडेंस हो गया था आई थिंक रशिया वाज विद अस राइट बैक रशिया वाज विद अस वी साइंड अ ट्रीटी ऑफ पीस एंड फ्रेंडशिप 71 में या फ्यू मंथ्स बिफोर दैट इंडिपेंडेंस या अ पॉइंट इज नाउ लुक एट इंडिया यूएस रिलेशंस इंडिया ने जब 99 में टेस्ट किया 98 में तो यूएस वाज वेरी अगेंस्ट इंडिया क्लिंटन एडमिनिस्ट्रेशन काफी अगेंस्ट हो गया था या नाउ लुक एट द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट इज देयर आर नो परमानेंट फ्रेंड्स देयर आर नो परमानेंट एनिमीज एंड दैट अप्लाइज इन लाइफ एज वेल कभी किसी से आपके रिलेशंस खराब हो जाते हैं फिर कभी कभी अच्छे भी होने लगते हैं यू स्टार्ट टॉकिंग टू देम कभी कभी स्कूल के बहुत अच्छे दोस्त होते हैं एंड देन यू ड्रिफ्ट अपार्ट दीज थिंग्स सटली अप्लाई वैसे ही व्हेन आई वाज स्टडिंग फॉर एथिक्स आई केम अक्रॉस अ कोट दैट डोंट लुक डाउन अपॉन एनीवन अनलेस यू आर हेल्पिंग देम अप अब मैं IITian हूँ तो दूसरे कॉलेज के लोग बेकार हैं अरे अब तुम उनकी हेल्प नहीं कर रहे हाउ डेयर यू लुक डाउन ऑन देम ये ऐसा नहीं हो कि मैं किसी आई हैव नेवर लुक डाउन अपॉन एनीवन बट ये एथिक्स पढ़ते पढ़ते ऐसा हुआ मेरे साथ कि जब मैं व्हेन आई थॉट लो ऑफ समवन एल्स इमीडिएटली आई गॉट रिमाइंडेड ऑफ दिस कोट कि हाउ एम आई हेल्पिंग देम So how dare I look down at them? So ये चीज़ें जो हैं directly apply होने लगती हैं life में if you are studying them sincerely. Yeah. And that is what motivated me to study even more. Rajiv Sikri sir की किताब पढ़ी IR पे background समझ में आया थोड़ा सा and then I saw the application of these things in life. Maybe not at the scale at which more other people might have seen, but then मेरे अपने level पे दिख रहा था तो मुझे पढ़ने में मजा आ रहा था and that and is how I went further. And one of the things in your preparation was कि you've done your preparation mostly in silo. Yeah. Right. काफी क्लिनिकल अप्रोच रही है लाइफ में यू एंटर्ड समथिंग बिकॉज ऑफ योर अपब्रिंगिंग एंड देन यू आर गुड एट इट एंड देन यू स्टार्टेड टू लव सिविल इंजीनियरिंग यू पैशनेटली वेंट फॉर रिसर्च रियलाइज द constraint or the you know the bottleneck of if you just have a research set of mind then you went into application mindset and scale and these new parameters came up and then realized the you know the limit of that as well and so civil services yahan pe jaake tumhara vijay rath ruka what are the failures that you experienced now see aisa tha ki school mein I was very instrumental about social studies ki isse marks mil jayenge isliye padh lo फिर मैंने पढ़ना छोड़ दिया सोशल स्टडीज एंड आई कुड नॉट केयरलेस आई वांटेड दोस स्टफ टू गेट दोस थिंग्स टू गेट डिलीटेड फ्रॉम माय माइंड एंड इट गॉट इट डिड गेट डिलीटेड आई मेंशन द कॉन्स्टिट्यूशन एग्जांपल फंडामेंटल राइट्स मुझे लगता था आर्टिकल 91 में जो छह लिखे हैं वही इंडिया के लोगों के फंडामेंटल राइट्स सो इग्नोरेंट सो नाउ व्हेन यू स्टार्ट थिंग्स आफ्टर अ गैप ऑफ 7 8 6 7 ईयर्स यू विल फेस इंटेंस इनर्शिया बहुत दिक्कत होगी पढ़ने में कभी कभी ऐसा लगता था यार करंट अफेयर्स पढ़ रहा हूँ मैं एग्जाम की तैयारी करने वाला हूँ मैं करंट अफेयर्स रटने वाला हूँ क्या लाइफ है क्या बर्बाद लाइफ है क्या कर रहा हूँ मैं ये भी मुझे फील हुआ विजय रथ कहाँ रुका 2015 का प्रीलिम्स दिया 2015 में पैटर्न चेंज हुआ था सीसैट गॉट एलिमेंट्री या नहीं निकला प्रीलिम्स अच्छा 92 मार्क्स है 108 वाज कट ऑफ 16 नंबर से यू आर मिसिंग द प्रीलिम्स यू कैन नॉट ब्लेम एनीवन बट योरसेल्फ राइट बट आई डिड नॉट ब्लेम माय सेल्फ दैट मच क्योंकि अभी शुरू ही कर रहा था नहीं समझ में आ रहा था
ठीक है, बट विजय रथ रुका, झटका लगा, दैट वॉज द फर्स्ट एग्जाम आई कुड नॉट क्लियर ओके इन लाइफ. गॉट इट. ITJ, ये बहुत लोगों के लिए फर्स्ट वर्ल्ड प्रॉब्लम्स होंगी बट इसके लिए नहीं है. तो ही कैन बी टेकन एज यू कैन मिसइंटरप्रेट दिस गाय, बट इट्स ऑल जेन्युइन. ठीक है, सो दिस हैज बीन हिज लाइफ एंड दिस गाय प्लेज विद अ स्ट्रेट बैट. मतलब आई डोंट नो स्पेंड सो मेनी आवर्स आस्किंग हिम कि ओके अभिषेक व्हाट मूवीज और व्हाट बुक्स हैव इंस्पायर्ड यू, व्हाट कोडिंग. लाइक आई डोंट रीड बुक्स मच, आई हैव मूवीज भी स्टैंडर्ड है. आई आस्क्ड हिम कि अनवाइंड होने के लिए क्या करते हो. ये सब सवाल इंटरव्यू के प्रोसेस के नहीं है क्योंकि इनका कोई आंसर नहीं है जो कोई डिफरेंट हो. अनवाइंड होने के लिए सीरीज देखता है, फ्रेंड्स, हाउ आई मेट योर मॉम, बेसिक स्टफ जो देखी हुई है बार बार, जहाँ प्रेडिक्टेबिलिटी की यहाँ पे जो करने वाले हैं. तो अनवाइंड करना है, अगले आधे घंटे का फोकस है, उसे 25 लाख मिलने वाली है, दैट्स इट, राइट. बट जो ओरिजिनल है, जो यूनिक है, जो जिया है, वो ये सब है. ठीक है, सो यू हैड अ, दैट वॉज द फर्स्ट टाइम एंड यू कुडंट क्रैक एन एग्जाम विच यू सॉट सेट आउट टू. And then you get back to studies again. You double down on it again. And then what happened in the next attempt? 16 mein maine diya nahi. I did not try the 2016 attempt. Acha, why? Because I got posted on the field. And then it is almost impossible. Right, correct. Correct. To and write then, the exam and work in the field as well. Correct. And then? Then 2017 mein maine diya. Acha. Took a leave from railways. 2017 mein exam diya. 402 rank hai. Okay. Usme kya hua? The snake in my garden was the essay paper. 105 number the. अच्छा, when the highest in that attempt in that year was 170. और सिविल इंजीनियरिंग में कितने ऑप्शनल में कितने? 283. ओके, इट इज अ गुड स्कोर बट इट इज नॉट अ इट इज नॉट अ फैंटास्टिक. कितने आए थे? 140.33. एंड दिस इज हाउ मच अबव द कट ऑफ? 33 मार्क्स. या दैट्स लाइक यू गेटिंग 70 क्वेश्चंस, लाइक 70 नो. या 70 क्वेश्चंस राइट. कितने टाइम का किया था प्रीलिम्स पेपर में? हाउ मच वो? 85 टू 90 करता था मैं शायद. वो अटेम्प्ट में 92 किए थे बट हां मेरा जनरली 85 टू 90 होता था. कूल. सो यू एंटर्ड सर्विसेज? I entered the Defence Account Service. And then I submitted my resignation within 15 days. नहीं मजा आया. मतलब अब देखिए, तेरे लिए कल्चर कितना इम्पोर्टेंट होता है? बहुत ज़्यादा. इन एन ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा. काउंटर ड्यूटी बिकॉज यू डोंट इंटरेक्ट मच विद योर पीयर्स, बट यू जस्ट वांट द पीयर्स टू बी ऑफ अ सर्टेन कैलिबर की कभी मौका हुए तो आई शुड लाइक. एग्जैक्टली. देखिए, मेरे लिए कल्चर इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि देर इज ओनली सो मच दैट बुक्स कैन टीच यू. या है ना, कब तक पढ़ोगे लाइफ में? अंत में तो लोगों से बात करनी है. अब जिनके साथ बैठे हो उनसे कुछ मिल ही नहीं रहा है सीखने. उनके साथ टाइम वेस्ट हो रहा है, उनके साथ ऐसा लग रहा है यार मैं निकलता हूँ यहाँ से. या तो व्हाई वुड यू वांट टू स्पेंड टाइम विद देम? मेक सेंस. ट्रू. सो यू लेफ्ट इट 15 दिन. मतलब अब देखिए, गवर्नमेंट सर्विस में यू टेंड टू स्पेंड 30 to 33 or 35 or 37 वॉट एवर इट इज ईयर्स ऑफ योर लाइफ. अब वेन यू आर इन अ सर्विस यू डोंट वॉन्ट टू बी देयर फॉर अ डे. विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू देम, दे आर ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूटिंग, बट आई डोंट लाइक इट फॉर माई सेल्फ. किससे एडवाइस ली? या किसी से नहीं, किसी से नहीं, खुद से ली और निकल ली वहाँ से. अब देखिए, मतलब वो प्रोफाइल मुझे नहीं अच्छी लग रही है. विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू देम, दे आर ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूटिंग, देयर जॉब इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट एंड द पीपल हु लाइक इट, दे टू गेट टू डेवलप देमसेल्फ दैट वे. बट आई डिड नॉट वॉन्ट इट फॉर माई सेल्फ. आई थॉट दैट इफ दिस इज वॉट इज आई एम गोइंग टू डू फॉर द नेक्स्ट 30-35 ईयर्स ऑफ माई लाइफ, आई वुड मच रादर नॉट डू इट फॉर माई सेल्फ. आई एम नॉट एडवाइजिंग एनी वन, अपनी बात कर रहा हूँ. हाँ, ये सारे इंटरव्यू तुम्हारे ही है. फिर You left that then, failed. Back to books. No, back to books. I was consistently with the books. I was 17 mein 400 rank, defense accounts mila, wrote the 18 mains, joined the service while I was there. Mains ka result aa gaya tha 20th December 2018 ko. To mains clear ho gaya tha. I was going to get the interview. I was optimistic ki pichle saal se improve bhi hoga. To I had that security as well ki nahi agla selection hoga. Last time pe your essay was the bane in which fear? This time as well. 17, 18 dono mein. Okay, and then you mentioned that you took one coaching. Or you took one time you took an external help. ठीक है, एंड यू रियलाइज इट डिडंट वर्क. स्क्रूड मी ओवर. इट स्क्रूड यू ओवर. सो यू वेंट बैक टू द बुक्स, यू टॉक्ड अबाउट योर फ्रेंड्स एंड ऑल. नाउ यू रीच्ड आउट टू योर फ्रेंड्स. दैट इज द फर्स्ट टाइम. दैट्स द फर्स्ट टाइम यू रीच्ड आउट टू योर पीयर्स एंड ऑल दैट. जानने वालों के लिए इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट कि पीयर लर्निंग को अदरवाइज कोई तवज्जो नहीं दी गई थी. इज द फर्स्ट टाइम. सो वी फाइंड एट हैबिटेट पे, मान लो एक चैनल है, तो जीशान इज वन ऑफ द टीचर एट हैबिटेट. तो ही अभी वी वर हैविंग लाइव चैट सेशंस फॉर लाइक 2 hours. तो मान लो अगर 1000 बच्चे हैं ग्रुप में, उसमें से 800 लोग चुप रहते हैं, जस्ट क्लोजली ऑब्जर्विंग की पीयर ग्रुप क्या बातें कर रहे हैं. एंड देन द फर्दर यू नो नेक्स्ट, देन द नेक्स्ट 100 odd guys आर इंटरेक्टिंग अ लॉट एंड देन दे टेक ऑफ एंड मेक देयर ओन ग्रुप्स.
तो वो जो बाकी के लोग हैं वो सिर्फ टीचर पे डिपेंडेंट है कि टीचर इंटरेक्शन क्या कर रहा है, जो आखिरी के 200 लोग हैं जो ऑलमोस्ट काफी प्रैक्टिकल लोग हैं, ऑलमोस्ट रैंकर ही समझ लो, दे मेक देयर ओन ग्रुप. सो नाउ यू चैटेड विद पीपल हु क्लियर द एग्जाम या फिर तुम्हारे साथ प्रिपरेशन कोई एस्पिरेंट्स नहीं, बट आई लाइक टू जस्ट मेक वन करेक्शन और मे बी इट कैन बी सीन एज अ कन्फेशन. ठीक है, प्रीलिम्स का कभी ध्यान नहीं दिया किसी पे, जो करना था वो किया, ब्लॉग्स वगैरह पढ़े, एक आध दो बार किसी से बात कर ली, बट ऐसा नहीं कि मेरा पीयर ग्रुप कॉन्स्टेंटली था प्रीलिम्स में. आई डोंट इवन थिंक दैट प्रीलिम्स में पीयर ग्रुप इज नीडेड, मेरा पर्सनल है ये. राइट, इतना ज़्यादा मैकेनिकल तैयारी होती है, फैक्चुअल है, ठीक है कर लो. मेंस में ठीक है, आंसर्स भी यू कैन गेट द फीडबैक, दैट इज ऑल द पीयर ग्रुप यू नीड इन माय ओपिनियन. इंटरव्यू में यू डू नीड अ पीयर ग्रुप, यू नीड टू डू डिस्कशंस, यू हैव टू डेवलप ओपिनियंस एंड दैट विल गेट डेवलप्ड ओनली व्हेन यू आर क्रॉस क्वेश्चन बाय योर पीयर्स. वरना आपने जो सोच लिया वो सोच लिया, बट इंटरव्यू में व्हेन यू गेट क्रॉस क्वेश्चन यू माइट बी प्रूवन रॉन्ग और इनएडिक्वेट इन योर ओपिनियन. तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन इंटरव्यू, एंड इंटरव्यू में मेरा था पीयर ग्रुप. अच्छा, एमपी के लिए भी था, सिविल इंजीनियरिंग के लिए भी था, रेलवेज के लिए भी था, आईआईटी के लिए भी था, अलग अलग ग्रुप्स थे. ओके, तो ऐसा नहीं था कि आई वाज कंप्लीटली अलोन एंड आई डिड व्हाट एवर आई डिड बाय मायसेल्फ, ऐसा 100% नहीं था. फॉर मेजर पार्ट इट इज़, फॉर मोर देन एवरेज इट इज़, बट इंटरव्यू में मेरा पीयर ग्रुप था. बट फिर मेंस में आई वाज लाइक ठीक है करना है, मेहनत कर लेंगे. बट फिर जब समझ में आया कि अपनी मेहनत से निकल नहीं रहा है अभी, दो बार हो गया, कोचिंग भी चले गए, वो भी नहीं बना, कोचिंग जाके 26 मार्क कम हो गए. आई गॉट 105 इन 2017, आई गॉट 79 Yeah, okay. In 2018. Achha. So it is just not working. कितनी रैंक आई थी 18 में? 248, 248. That's when you joined revenue services. That is when I joined revenue services. That's when you got 73 in SA? 79 in SA? Yeah. 248 rank पे 79 in SA. वो सर टाइम में I was IAS. I'm not saying that it is unique to me. हर किसी के साथ कुछ ना कुछ ऐसा होता है. No, I know. So, but वो सर टाइम में I was IAS. Oh, that must be soul crushing, yeah. हाँ. Yeah. हाँ. Okay, then. And I did the tried and tested thing कि coaching चले जाओ. तो वो नहीं, that did not work. सो देन आई वेंट दी अदर वे कि ठीक है जिसके मार्क्स आए उससे पूछते हैं, उससे ओपिनियन लेते हैं. तो आई कैन नेम दैट गाय, ही इज शुभांशु जैन, IPS झारखंड, डूइंग हिज डिस्ट्रिक्ट पोस्टिंग ट्रेनिंग राइट नाउ इन गुमला डिस्ट्रिक्ट. उससे कॉन्स्टेंटली मैं फीडबैक लेता रहा हर ऐसे में, एंड ही वॉज वेरी काइंड दैट वे टू गिव हिज फीडबैक. एंड आई थिंक अगर ऐसी रैंक इस साल आई है रैंक 8, तो आई मस्ट हैव गॉटन लाइक 380 इन सिविल इंजीनियरिंग एंड देन 79 इन ऐसे, अदरवाइज गुड मार्क्स इन ऐसे. बट एंड दिस टाइम वर यू एक्सपेक्टिंग दिस रैंक और आई वॉज एक्सपेक्टिंग 100. We're expecting 100. 402, 248. Logical is 100. अभी इतनी logical life होना चलती है. This is like connecting the dots backwards. Which नहीं, but I was imagining myself in uniform कि ठीक है 95 से 100, 105 के बीच में आनी चाहिए, uniform मिलेगी, NP जाके training करेंगे, fit हो जाएंगे, ऐसा कुछ सोच रहा था मैं. अच्छा, but अब yes. अब हो गया. Cool है. So on a lighter note, what all fuck ups did you observe in your preparation period? You know. Among all this very logical mindset and ये सब कुछ चल रहा है, there would be few things that you know you lacked in your personality or you lacked in your way of life and those suddenly came up in front of you and you like I don't know how to deal with this. ऐसे क्या क्या चीजें हुई हैं? एक तो ऐसे था, it has been discussed all in well. Yeah. मतलब मेरे को समझ भी नहीं आता था फ्लो बनाना है ऐसे. अरे क्या फ्लो बनाना है यार, कैसे बनेगा? मतलब बोलना तो बहुत आसान है, करते कैसे? हाँ, है ना. मतलब बातें बोलना तो बहुत आसान है. दूसरा ये था कि आई हैड अज़ील फॉर लर्निंग, मुझे चीज़ें सीखना पर पढ़ना बहुत अच्छा लगता था. बट दिस एग्जाम इज वन वेयर यू हैव टू बैलेंस द डेप्थ एंड विड्थ, है कि नहीं? विड्थ एंड डेप्थ बैलेंस करना है. तो मैं पढ़ता रह जाता था, चीज़ें और पढ़ने लगता था, लोग पढ़ के निकल जाते थे. अच्छा, कि भाई ठीक है, ये पढ़ लिया. मतलब जैसे मान लीजिए सेक्शन 124 है, उस पर 3 एडिटोरियल आ गए 3 दिन में, तो लोग पढ़ेंगे कि एक पढ़ लिया था कल एडिटोरियल, अब दो नहीं पढ़ेंगे. मैं उसको भी खींचता रहता था, तो मेरे को टाइम बहुत लगता था इन सब चीज़ों में. बट देन दैट पेड इन इंटरव्यू. Because you had in-depth knowledge, so you were able to impress the board that way, and you were able to give opinions that the next candidate might not give. But इसमें होता ये था कि मेरे को time बहुत ज़्यादा लगता था पढ़ने में, और लोग करके निकल जाते थे कि हमारा तो हो गया अखबार डेढ़ घंटे में. मेरे को तो कभी नहीं हुआ अखबार डेढ़ घंटे में, 3.5 घंटे लगते थे. And civils really was one of the sources which I followed constantly. उससे मेरा थोड़ा effort कम हो जाता था, क्योंकि उसमें editorials की summaries आ जाती थी, custom था, नहीं तो अलग अलग editorials से, नहीं तो PIB था. I never followed PIB through the website directly. बट civils really और ऐसी दूसरी वेबसाइट थी, उसमें PIB की summaries आ जाती थी, तो that reduced my effort. Still मेरे को 3.5 घंटे लग जाते थे. एक ये था. और दूसरा फिर ये था कि जो पीयर ग्रुप वाली बात है, एंड आई मस्ट कन्फेस ऑनेस्टली कि पीयर ग्रुप का फायदा होता है, बट आई डिड नॉट हैव द टेनासिटी टू मेक अ पीयर ग्रुप एंड कॉन्स्टेंटली फॉलो कि आसपास लोग क्या कर रहे हैं. वो मेरे से नहीं होता था. जैसे दिल्ली में पता चल जाता ना कि इस कोचिंग के नोट्स आ गए हैं, इस साल इस कोचिंग के नोट्स चल रहे हैं, ये लेटेस्ट टेक्निक्स आंसर राइटिंग अभी चल रही है. वो मेरे साथ नहीं होता था, इतना मुझमें टेनासिटी नहीं था कि मैं 10 लोगों को फॉलो करके पता करता. मेरा जो चल रहा था वो चलता रहता था. तो दैट वर्ड वेल इन जीएस,
इन ऑप्शनल एज वेल, बट ऐसे में हो सकता है मेरे जो तीन अटेम्प्ट हुए ना, दो बर्बाद हुए, वो इसीलिए भी हो सकता है क्योंकि आई वॉज नॉट कॉन्स्टेंटली गेटिंग एडवाइस, और वो मेरे में इतना नहीं था पर्सनैलिटी में कि मैं 10 लोगों से बात करके पूरे टाइम अपना चेंज करता रहूँ. जो मैं करता रहता था वो करता जाता था, वो एट वॉज वर्किंग फेयरली वेल बाय द वे, टेस्ट सीरीज में मार्क्स आ भी जाते थे. तो वो उतना इंट्रोस्पेक्शन, उतना ज़्यादा पीयर ग्रुप की एडवाइस की जरूरत भी नहीं पड़ी, ऐसा लग नहीं रहा. आई कम्प्लीटली गेट, ऐसा मतलब व्हाट वी रियलाइज इज दैट कि रैंक निकाल सकते हो तुम, बट विद दिस कम्प्लीटली लॉजिकल अप्रोच एंड ऑल दिस थिंग, डजंट लाइफ गेट टू ड्राई बियॉन्ड अ पॉइंट? इट डज, बट देन यू हैव टू हैव द कैरेक्टर, यू हैव टू हैव द टेनेसिटी टू सस्टेन अ ड्राई लाइफ एज वेल. मैंने बोला था ना, स्कूल में एक दोस्त था, कॉलेज में मैं कभी गप्पे मारने नहीं बैठा किसी के साथ कमरे में, जैसे 10 लोग बैठ के गप्पे मार रहे होते हैं, मैंने कभी नहीं किया 4 साल में. मैं जिस हॉस्टल में रहता था कॉलेज में, हॉल 5 कहते हैं IIT कानपुर में, हॉस्टल को हॉल कहते हैं, तो हॉल 5 था मेरा, उसके आगे 6 लॉन टेनिस कोर्ट थे लाइन से. 4 साल में मेरे पास टाइम नहीं था उस लॉन टेनिस कोर्ट में घुसता, मैं मेरे हॉस्टल के जस्ट सामने थे. अभिषेक इज दैट क्विंटेसेंशियल अच्छा आदर्श बालक ऑफ मिर्जापुर फैमिली, जिसके बारे में घर वालों को अगर इंटरव्यू दिखाओ तो कहते ऐसे निकलते एग्जाम. मतलब आई रिमेंबर माई डेज, ऑल्दो आई जस्ट गिव वन अटेम्प्ट, बट माई डैड यूज्ड टू बी लाइक कि उनके ज़माने में होते हुए बिहार के बच्चे आते थे, एक चित फोकस के साथ बैठ के पढ़ते थे, सत्तू खाते थे और एग्जाम निकाल के ही हटते थे. और हमने कहा होता ही नहीं भाई ऐसा कुछ भी यहाँ पे. तो अभिषेक इज स्टिल 2020 में इज लिविंग द ड्रीम, ही इज लिव्ड द ड्रीम इन IIT कानपुर. तेरा इंटरव्यू में घर वालों को दिखाऊंगा तो यही कहेंगे. एंड दैट्स द रीजन व्हाई आई यू नो आई थॉट कि लेट्स इंटरव्यू अभिषेक, बिकॉज इट्स अ वेरी यूनिक ट्रैवर्स लाइफ. सो नाउ यू आर एन IAS, यू गोना बी जॉइनिंग योर ट्रेनिंग स्टार्टिंग व्हेन? 9th October. एंड अभी प्रूफ करना और एक तरफ की किताबें सब हो चुकी हैं, एंड आई थिंक नाउ इज दैट व्हाट यू लुकिंग फॉरवर्ड टू बिल्ड यू नो द रेस्ट ऑफ द पार्ट ऑफ योर पर्सनालिटी. सो यू विल बी रीडिंग बुक्स, वॉचिंग मूवीज विद द इंटेंट ऑफ जस्ट चिलिंग एंड ऑल, एंड इंटरेक्टिंग मोर विद पब्लिक. आई थिंक दैट्स डेफिनेटली. तो यार आई हैड ग्रेट टाइम चैटिंग विद यू. लास्ट आई हैड सच अ बॉल ऑफ अ टाइम वॉज व्हेन आई मेट विद विपिन गर्ग. तो दिस गाय इज अ डॉक्टर फ्रॉम एम्स, एंड यू नो बैक इन हिज डेज ही वॉज अ पार्ट ऑफ द फाउंडिंग टीम ऑफ सिविल्स डेली. And then he had developed those tikadams and all those techniques, which I think you've had a chance to go through. Right? Incidentally, I never met Dr. V, I never had the fortune. And it was quite late when I learned his name, that V is Vipin. But that was about the time when I could not clear the 2015 prelims, right? Achha. So when I had attempted only 67 questions then. Yeah. Fir meko unka article padha, maine tikadam wala. Fir meko samajh mein aaya ki nahi yaar, dekho aata nahi hai, fir bhi 85 se 90 question karne hain. Haan. एंड दैट इज वेन तिकड़म वाला आर्टिकल वो मेरे काम आया, फिर मेरे को समझ में, एंड देन माई स्कोर शॉट अप. आई हैव बीन एसोसिएटेड विद हिम इंटेलेक्चुअली, नॉट इन पर्सन. चल इफ आई कैन आई पिंग हिम अप एंड से यू नो आई हैव मेट अनदर ऑफ. सो ही वाज आल्सो एज यू नो ओपन एंड ट्रांसपेरेंट एंड सिंसियर टुवर्ड्स एक्सप्लोरिंग लाइफ एज यू आर, एंड ही वाज आई हैड दीज आर यूनिक चैट्स. मतलब एवरीथिंग एल्स ऑलमोस्ट इज लाइक स्क्रिप्टेड, बट दीज आर लाइक टाइम्स वेन I don't have scripted questions to ask of you. I can only nudge you to tell me more about your life. And I can only hope that as you now grow into services and spend some time more there, the next time when we meet, you have more unique experiences to share. Yes, stay the same, man. I am giving it to you in writing. You will find very few of your kinds there. Okay? Very few who are untainted by life till date. Okay? And are open to new experiences. So I hope you find a good bunch there. And we keep continuing to meet more and chat with guys more. थैंक यू गाइज फॉर, अगर तुम लोग अभी तक भी हो, थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस टू लॉन्ग. दिस इज द पार्ट ऑफ द अनहर्ड सीरीज, एंड दिस इज वन ऑफ द मोस्ट अनस्क्रिप्टेड अनहर्ड वीडियोज. डू सब्सक्राइब, आई एम श्योर यू नो द ड्रिल, सब्सक्राइब द चैनल. वील बी ब्रिंगिंग मोर ऑफ सच वीडियोज. आई होप आई मीट मोर ऑफ द रैंकर्स ऑफ दिस ईयर एंड गेट टू हैव अ चांस टू टॉक विद देम. तुझे कुछ कहना है बंदों को, जनता को, तो मतलब नाउ इज अ गुड टाइम. मैं तो आई कीप माई मैसेज शॉर्ट. मेरा कहने का ये है कि देखिए, अगर आप तैयारी कर रहे हैं यहाँ वहाँ, या फिर तैयारी करना है, इसने बोल दिया, उसने बोल दिया, उसके लिए मत कीजिए. हैव योर मोटिवेशन स्ट्रेट, इंट्रोस्पेक्ट, क्यों करना चाहते हैं. क्योंकि जब फेलियर्स होंगे ना, हर किसी को फेलियर्स आते हैं. मतलब रैंक वन जो भी लेके आया फर्स्ट अटेम्प्ट में, दे विल ऑल्सो फेस फेलियर्स, यू विल ऑल्सो फेस फेलियर्स. इफ यू हैव योर मोटिवेशन स्ट्रेट, फर्स्ट अटेम्प्ट, सेकेंड अटेम्प्ट, थर्ड अटेम्प्ट, इंटरव्यू, दैट विल नॉट डेंट योर पर्सनैलिटी, दैट विल नॉट डेंट योर माइंड सेट, दैट विल नॉट जनरेट डिप्रेशन, एंग्जाइटी उतना, बिकॉज मेरा रीजन स्ट्रेट है. पहली बात तो ये. दूसरी बात ये, अंडरस्टैंड द रिक्वायरमेंट ऑफ द एग्जाम. वो मैंने उतना सही से नहीं किया, बिकॉज आई डिड नॉट हैव द पर्सनैलिटी टू इंडल्ज विद अ पीयर ग्रुप, बट दैट कैन बी डन, दैट इज अ गुड थिंग. एंड इवेंचुअली आई रियलाइज दैट. तो उतना स्केल पर नहीं किया, फिर भी ऐसे में तो मैंने किया ही. और इंटरव्यू के लिए लगता ही है. तो हैव अ पीयर ग्रुप, हैव यू नो इंटरवेंशंस, यू गेट गाइडेंस फ्रॉम पीपल.
स्ट्रीमलाइन योर प्रिपरेशन. अब उसमें कोचिंग से कर रहे हैं, पीयर ग्रुप से कर रहे हैं, फैकल्टी से कर रहे हैं, मेंटर से कर रहे हैं, वेयर एवर यू कैन गेट इट डू दैट. However much you need it, realize that and do that. उसके बाद ये है कि देखो, एक चीज़ मैं बोलता हूँ, now I can say that and it will probably feel a little bit insincere, कि नहीं भी होता है सिलेक्शन में तो the personality changes. ये तैयारी जो है ना, it adds a lot of lot to your personality. सबसे पहली बात तो you learn to deal with failures. वो तो हो ही जाएगा, फेल हो गए हो जाएगा. दूसरा ये आई मैंशन अबाउट द इंटरनेशनल रिलेशंस एग्जाम्पल, जी एस वाला, एथिक्स वाला एग्जाम्पल, तो दीज थिंग्स स्टे विद यू. तो एन्जॉय द प्रिपरेशन फेज एज वेल, कि जो सीखोगे वो यूनिक होता है, नॉट मेनी पीपल गेट टू लर्न इट. एंड वॉट यू लर्न इज वॉट यू विल ब्रिंग एनी वेयर यू गो. जो टेनासिटी आ जाती है कि नहीं यार, एक दो तीन बार पढ़ रहे हैं, नहीं समझ में आ रहा है, फिर भी पढ़ रहे हैं, एन्जॉय दैट. यू गो फॉर अ स्टार्टअप, यू गो टू कॉर्पोरेट, यू गो टू रिसर्च, यू गो टू IAS. ये जो चीज़ है वो हमेशा आपको हेल्प करेगी, एंड दैट विल बी वन ऑफ द बिगेस्ट एसेट्स यू गेट फ्रॉम दिस प्रिपरेशन, इरिस्पेक्टिव ऑफ वेदर यू गेट इन थ्रू द डिजायर्ड सर्विस और नॉट. तो एन्जॉय दिस फेज, दैट इज ऑल आई वुड लाइक टू से. एंड थैंक यू सिविल जेली फॉर हैविंग मी हियर. Thank you for giving me the chance to, you know, introspect and share my own life. I hope it was not too boring. No, it wasn't. I hope you enjoyed this. I hope you enjoyed this chat. I did a lot. It was a little bit verbose, but that is something I need to improve upon. And thank you for giving me this feedback. It was a pleasure talking to you, sir. Thanks, man. Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Civil's Daily.